Good morning, students of class 4th. Students, I'm sure all of you are happy and healthy. Students, in my last video, I had completed the exercises of language structure of lesson 5, Gulliver's Travel, and I had started with exercise A of Grammarly, which was based on degrees of comparison. And children, today also I'm going to continue with the same exercise of Grammarly. So all of you, please take out your English Wordsworth English Reader book and turn to page number 43. Students, please take out your Wordsworth English Reader book and turn to page number 43. Grammarly exercise A of lesson 5, Gulliver's Travel. Students, this exercise A, we have done the first 10 adjectives and their degrees. So the heading is complete the following table by writing the correct degrees of comparisons of the given adjectives. Okay, और हमने first 10 अपने adjectives कर लिए थे, isn't it? Positive degree, then the comparative degree, and the superlative degree, the greatest of the all. पॉजिटिव डिग्री से कंपेरेटिव डिग्री कैसे फॉर्म करते हैं? बाय एडिंग ईआर आईईआर और मोर बिफोर द एडजेक्टिव. ईआर आईईआर एडजेक्टिव के एंड में ऐड करते हैं तो कंपेरेटिव डिग्री, और अगर मोर देन टू सिलेबल वर्ड है तो उसके आगे मोर लगा देते हैं. वेयर इज सुपरलेटिव डिग्री के एंड में हम ईएसटी या आईईएसटी एंड करते हैं, या मोर देन टू सिलेबल वर्ड है तो उसके आगे मोस्ट लगा देते हैं. कंपेरेटिव डिग्रीज कब हम यूज करते हैं? व्हेन देयर इज अ कंपैरिजन इन बिटवीन टू पर्संस और थिंग्स. सुपरलेटिव डिग्री कब? व्हेन देयर इज अ कंपैरिजन इन मोर देन टू पर्संस और थिंग. एंड पॉजिटिव डिग्री कब? व्हेन देयर इज नो कंपैरिजन, वी सिंपली नीड टू डिस्क्राइब अ थिंग, और व्हेन यू ट्रीट टू थिंग्स एज इक्वल. Comparative degree is always followed by the word then, generally. Superlative degree is always preceded by the word the. Whereas, positive degree ke pehle a, an, very, ya before ya after as aata hai. Clear? So, let's revise the first 10 adjectives which we have done in the last video. The first positive degree is beautiful, and the comparative degree is more beautiful. The superlative degree is most beautiful. And मैंने क्या बोला था? वो adjectives जिनमें दो syllable या दो से ज्यादा syllable होते हैं उनमें comparative degree के आगे हम more लगाते हैं, and superlative degree के आगे most. And the easiest way to find कि किस adjective में कितने syllables है, आप उस word को जोर से बोलिए और अपना जो palm है मुंह के सामने रखिए. आपके palm में जितनी बार hot puff of air feel होगा, that means उसमें उतने syllable. The other trick is you hold your chin and you speak the word. Speak beautiful. आपकी chin jaw, जो lower jaw है,
कितने बार मूव हुआ, टू टाइम्स, दैट मीन्स दिस इज गॉट टू सिलेबस, तो इनके आगे कंपेरेटिव में मोर लगेगा एंड सुपरलेटिव में मोस्ट. द सेकेंड पॉजिटिव डिग्री इज टॉल एंड द कंपेरेटिव डिग्री इज टॉलर एंड द सुपरलेटिव डिग्री इज टॉलेस्ट. द थर्ड पॉजिटिव डिग्री इज कोल्ड, द कंपेरेटिव डिग्री इज कोल्डर एंड द सुपरलेटिव डिग्री इज कोल्डेस्ट. देन द फोर्थ पॉजिटिव डिग्री इज ईजी, द कंपेरेटिव डिग्री इज ईजियर एंड द सुपरलेटिव डिग्री इज ईजिएस्ट. Then fifth positive degree is caring, comparative degree is more caring and superlative degree is most caring. The sixth positive degree is fit, comparative degree fitter, superlative degree fittest. The seventh positive degree is bad, the comparative degree is worse and the superlative degree is worst. Then the eighth positive degree is intelligent, the comparative degree is more intelligent and the superlative degree is most intelligent. Then ninth, the positive degree is dear, comparative dearer and superlative dearest. The 10th positive degree is funny, comparative is funnier and superlative is funnier. So till here we are done and now I'm going to start with the 11th one. Ab beta 11th wale mein jo word hai careful diya hua hai. And agar aap careful ko bologe to you can feel the puff of air. Count karo kitni bar puff of air you feel on your palm. Careful. Two times. That means more than two syllable word hai. So iski comparative degree kya ho jayegi beta? More careful. And superlative degree kya ho jayegi? Most careful. More careful. And most careful. Okay, now the 12th word is, 12th में जो दिया है वो comparative degree दी है fitter. अब इसकी जो positive degree है वो fit है, F-I-T, fit, और जो superlative degree है वो क्या है बेटा, fittest, F-I-T-T-E-S-T, fittest. Clear? Then the 13th word is, ये आपकी सुपरलेटिव डिग्री दी है शाइनीएस्ट. एंड नाउ वी नीड टू राइट द कंपेरेटिव डिग्री एंड द पॉजिटिव डिग्री. तो इसकी पॉजिटिव डिग्री क्या हो जाएगी, शाइनी. पॉजिटिव डिग्री शाइनी, एस एच आई एन वाई, शाइनी. और कंपेरेटिव डिग्री एस एच आई एन आई ई आर, शाइनियर. सो शाइनी, शाइनियर एंड शाइनियस्ट. क्लियर? देन द 14th, द पॉजिटिव डिग्री गिवन इज कॉस्टली. बेटा जिन भी एडजेक्टिव्स के एंड में वाई होता है उसकी हम कंपेरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री कैसे फ्रेम करते हैं बेटा, वी फॉर्म बाय रिमूविंग वाई कंपेरेटिव में और एडिंग आईआर. तो क्या हो गया, कॉस्टलियर. और सुपरलेटिव डिग्री क्या करेंगे, वाई हटा के आईएसटी ऐड कर देंगे तो हो जाएगा कॉस्टलियस्ट. क्लियर? देन द लास्ट वन इज, कंपेरेटिव डिग्री दी हुई है वाइजर एंड इसकी पॉजिटिव डिग्री हो गई वाइज एंड सुपरलेटिव डिग्री हो गई वाइजेस्ट. फाइन, सो वाइज, वाइजर, वाइजेस्ट. विद दिस वी हैव फिनिश्ड एक्सरसाइज ए. लेट्स रिवाइज, केयरफुल, मोर केयरफुल, मोस्ट केयरफुल. Fit, fitter, fittest. Shiny, shinier, shiniest. Costly, costlier, costliest. Wise, wiser, wisest. I hope all of you have done. So now I'm going to erase these children and I'm going to start with exercise B.
Now, exercise B. Please turn the page, children. Page number 44 of exercise B. And that is, write the correct degrees of comparisons of the adjectives given in the brackets to complete the following sentences. अब बेटा इस एक्सरसाइज में हमको फिल इन द ब्लैंक्स फिल करना है विद द करेक्ट डिग्रीज. सो आवर फर्स्ट सेंटेंसेस, रेड एप्पल्स आर यूजुअली डैश देन ग्रीन apples and the positive degree given in the bracket is sweet. अब यहां पर आप ध्यान से देखिए बेटा, red apples are usually dash than green apples. कितने चीजों में comparison है? There is a comparison between two things, red apples and green apples. और जब हम दो चीजों में comparison करते हैं तो हम comparative degree use करते हैं. Then the most important thing आपको याद रखनी है कि यहाँ पे blank के बाद then दिया है. जब भी blank के बाद then हो और degrees of comparison भरनी है तो immediately आपको click करना चाहिए. मैंने आपको clue बताया था ये exercise कराने से पहले, exercise A से भी पहले, कि जो कंपेरेटिव डिग्री है यूजुअली इट इज फॉलोड बाय देन, बिकॉज देन हम कब लगाते हैं? जब दो चीजों में कंपैरिजन करते हैं. और रेड एप्पल्स और ग्रीन एप्पल्स में कंपैरिजन है, पॉजिटिव डिग्री स्वीट है, इसकी स्वीट की हमको यहाँ पे कंपेरेटिव डिग्री लिखनी है. सो द कंपेरेटिव डिग्री विल बी, वी विल एड ई आर टू द वर्ड स्वीट, तो क्या हो जाएगा ब्लैंक में? स्वीटर. सो आवर सेंटेंस विल बी, रेड एप्पल्स आर यूजुअली स्वीटर देन ग्रीन एप्पल्स. ऑलवेज रिमेंबर, जब भी देन हो, इसीलिए मैंने इसको सर्कल बना दिया, हाईलाइट कर दिया, सो दैट इट शुड इमिडिएटली क्लिक यू कि जब भी ब्लैंक के बाद देन है और हमें डिग्रीज ऑफ कंपेरिजन फिल करना है तो आप हमेशा कंपेरेटिव डिग्री बेटा फिल करोगे, क्योंकि कंपेरेटिव डिग्री कब यूज करते हैं? व्हेन देयर इज अ कंपेरिजन बिटवीन टू थिंग्स. और यहाँ पे रेड एप्पल्स वन है, ग्रीन एप्पल्स टू है, तो रेड एप्पल और ग्रीन एप्पल में कंपेरिजन है, ब्लैंक के बाद देन है, विच इंडिकेट्स कि यहाँ पे हमको कंपेरेटिव डिग्री फिल करनी है. देन द सेकेंड सेंटेंस, द सेकेंड सेंटेंस इज, राहुल is the dash student in the class. Or bracket mein जो वर्ड दिया हुआ है दैट इज टॉकेटिव. टॉकेटिव मीन्स द पर्सन हु टॉक्स अ लॉट. फाइन, अब राहुल इज द डैश स्टूडेंट इन द क्लास. अब यहां पे देखो, ब्लैंक के पहले कौन सा वर्ड दिया है? द.
जब भी ब्लैंक के पहले द हो तो ये याद रखना है द हमेशा सुपरलेटिव डिग्री के पहले आता है। और सेंटेंस देखो, राहुल इज द डैश स्टूडेंट इन द क्लास, मतलब पूरी क्लास से उसको कंपेयर किया जा रहा है, राहुल को क्लास में जितने भी बच्चे उनसे कंपेयर किया जा रहा है। दैट मींस कंपैरिजन मोर देन टू है। एंड ब्लैंक के पहले कौन सा वर्ड दिया है? द। तो जब भी ब्लैंक के पहले द है, विच इंडिकेट्स कि आपको सुपरलेटिव डिग्री फिल करनी है। नाउ लुक एट दी पॉजिटिव डिग्री टॉकेटिव। टॉकेटिव अगर आप बोलोगे अपना हाथ मुंह के सामने रख के, तो जस्ट फील दी पफ ऑफ एयर यू फील ऑन योर पाम। सो टॉकेटिव, हाउ मेनी पफ ऑफ एयर यू बेल? टू। इधर आप दूसरा मैंने क्या बताया, अगर वो नहीं समझ में आता है तो होल्ड योर चिन एंड स्पीक। टॉकेटिव, कितनी बार आपके लोअर जॉ चिन का मूवमेंट हुआ? टू टाइम्स। दैट मीन्स मोर देन टू सिलेबल वर्ड है। तो जो टू सिलेबल वर्ड्स या टू से ज्यादा सिलेबल वाले वर्ड्स होते हैं उनकी कंपेरेटिव डिग्री में उनके आगे हम मोर लगाते हैं, सुपरलेटिव डिग्री में मोस्ट लगाएंगे। और यहाँ पे क्योंकि ब्लैंक के पहले द है और कंपेरिजन मोर देन टू है, दैट इंडिकेट्स कि हमको इसमें सुपरलेटिव डिग्री फिल करनी है। सो वी विल राइट ओवर हियर मोस्ट टॉकेटिव। So, Rahul is the most talkative student in the class. Clear? I hope all of you have done. Now, the third sentence. This carpet, is dash. Then the other one, and the positive degree given in the bracket is clean. Ab. Now read this sentence. This carpet is dashed, then the other one. सबसे पहले क्या पकड़ना है? ब्लैंक के बाद कौन सा वर्ड दिया है? देन। ठीक है ना? अब कितने चीजों में कंपैरिजन है? वन कार्पेट एंड दी अदर वन। दैट मींस देयर इज अ कंपैरिजन बिटवीन टू थिंग्स। और ब्लैंक के बाद देन है, विच इंडिकेट्स की कंपेरेटिव डिग्री ही जनरली इट इज फॉलोड बाय देन। तो हमें यहाँ पे कौन सी डिग्री फिल करनी है? कंपेरेटिव डिग्री। अब क्लीन की कंपेरेटिव डिग्री क्या है? क्लीन में कि कंपेरेटिव डिग्री फॉर्म करने के लिए हम उसके एंड में ER लगा देंगे। तो हमारा सेंटेंस क्या हो जाएगा? दिस कार्पेट इज क्लीनर देन दी अदर वन। तो हमने कौन सी डिग्री यूज की? क्लीनर। कंपेरेटिव डिग्री, क्लीनर में ER लगा है तो कंपेरेटिव डिग्री में जनरली एंड में ER, IER या अगर मोर देन टू सिलेबल वर्ड है तो उसके आगे मोर लगता है, क्योंकि क्लीन की कंपेरेटिव डिग्री हम फॉर्म करते हैं बाय एडिंग ER, तो हमने क्लीनर लिखा। और इसका कीवर्ड आप कैसे पकड़ोगे? क्लू देन है। तो जब भी ब्लैंक के बाद देन रहेगा, इमिजिएटली आपको क्लिक करना है कि हमें उसमें कंपेरेटिव डिग्री फिल करनी है। सो आई होप अभी ये तीनों आपको सेंटेंस आपने कर लिया और समझ में आ गए। लेट्स रिवाइज द फर्स्ट वन। Red apples are usually sweeter than green apples. और आप circle करो इन words को ताकि आपको याद रहे कि जहां ये words हैं वहां हमें word के हिसाब से degrees of comparison fill करना है। Clear? So sweet का positive degree, उसकी comparative degree क्या है? Sweeter. Then the second one. Rahul is the most talkative student in the class. Blank के पहले अगर the है तो आपको immediately click करना चाहिए कि हमको उसमें superlative degree fill करनी है। ठीक है? और क्योंकि talkative जो भी adjectives जिनमें two syllables या more than two syllables होता है उनके आगे हम superlative degree form करने के लिए most लगाते हैं, और अगर comparative degree है तो more लगाएंगे। Clear? Then the third one. This carpet is cleaner than the other one. यहाँ पे then दिया हुआ है, which indicates कि हमको comparative degree fill करनी है, और clean की comparative degree कैसे हमने form की? By adding ER.
सो आई होप अभी सबने ये कर लिया. नाउ आई एम गोइंग टू रेज दीज एंड राइट दी नेक्स्ट वन. Now the fourth one. The journey was very dash and the positive degree given in the bracket is long. Now look at this sentence. The journey was very dash. Now if you try to understand the meaning of the sentence, यहाँ पे इस जर्नी का किसी और जर्नी से कंपेरिजन है? नहीं. We are just describing. The journey was very dash. अब यहाँ पे ये मैंने आपको शुरू में समझाया था कि जब कोई कंपैरिजन नहीं होता, जब हम सिंपली किसी चीज को डिस्क्राइब करते हैं या किन्हीं दो चीजों को जब हम इक्वल कंसिडर करते हैं तो हम कौन सी डिग्री यूज करते हैं? पॉजिटिव डिग्री. और इसमें ब्लैंक के पहले कौन सा वर्ड है? वेरी. तो जब ब्लैंक के पहले अगर ए हो, एन हो, वेरी हो, एज आफ्टर एंड बिफोर दी ब्लैंक हो, तो इमिजिएटली आपको क्लिक करना है कि जो पॉजिटिव डिग्री हमको वो भरनी है. और पॉजिटिव डिग्री क्या? वो तो ऑलरेडी ब्रैकेट में दी हुई है. सो द जर्नी वॉज वेरी लॉन्ग एज इट इज, हमने पॉजिटिव डिग्री लिख देनी है. वाई? बिकॉज वी आर सिंपली डिस्क्राइबिंग द जर्नी. हम जर्नी का किसी और जर्नी से कंपेरिजन नहीं कर रहे, है ना. और ब्लैंक के पहले अगर अ हो, एन हो, वेरी हो, बिफोर आफ्टर दी ब्लैंक एज हो, ये सब कीवर्ड्स आपको याद रखने बेटा, तो आपको इमिजिएटली क्लिक करना चाहिए कि इसमें तो हमको पॉजिटिव डिग्री फिल करनी है. सो द जर्नी वॉज वेरी लॉन्ग. क्लियर? आई होप ऑल ऑफ यू हैव डन. नाउ द फिफ्थ सेंटेंस इज द बॉय wearing blue shorts is the dash runner. Runner means daughter runner. Of our school and the positive degree given in the bracket is fast. Fine. अब यहां पे आप ध्यान से देखो, सबको कीवर्ड पकड़ में आया? आया. The boy wearing blue shorts is the dash runner of our school. इसमें कौन सा वर्ड है जिससे हमको क्लू मिलेगा? ब्लैंक के पहले और बाद में आपको देखना है. ब्लैंक के पहले अगर द है तो इमिजिएटली क्लिक करना चाहिए कि सुपरलेटिव डिग्री, बिकॉज सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम हमेशा बेटा द फिल करते हैं. नाउ अब यहां पे देखो, ये बॉय को जितने भी स्कूल के रनर्स हैं उनसे कंपेयर किया जाता है, उन सब में फास्ट है. दैट मीन्स देयर इज अ कंपैरिजन इन मोर देन टू पर्संस, इजंट इट. और ब्लैंक के पहले द लिखा है which indicates कि इसमें हमको बेटा कौन सी डिग्री फिल करनी है? सुपरलेटिव डिग्री. सुपरलेटिव डिग्री में हमेशा हम सुपरलेटिव डिग्री के पहले बेटा कौन सा वर्ड यूज करते हैं? द. अब फास्ट की सुपरलेटिव डिग्री क्या है? फास्टेस्ट. इसके एंड में हम ईएसटी एड कर देंगे. सो आवर सेंटेंस विल बी द बॉय वेयरिंग ब्लू शॉर्ट्स इज द फास्टेस्ट रनर ऑफ अ स्कूल. अब यहां पे इस बॉय को, ब्लू शॉर्ट्स जो बॉय पहना हुआ है उसको किससे कंपेयर किया जा रहा है? स्कूल के जितने भी रनर्स हैं. तो बहुत सारे रनर्स होंगे, इजंट इट. तो उन सब से कंपेयर किया जा रहा है. दैट मींस कि देयर इज अ कंपैरिजन इन मोर देन टू पर्संस. और ब्लैंक के पहले द है विच इंडिकेट्स कि हमको सुपरलेटिव डिग्री फिल करनी है. क्लियर?
तो हमारा सेंटेंस क्या हो जाएगा, द बॉय वेयरिंग ब्लू शॉर्ट्स इज द फास्टेस्ट रनर ऑफ आवर स्कूल. फास्ट की सुपरलेटिव डिग्री क्या है बेटा, फास्टेस्ट. क्लियर. बस अब ये कुछ कीवर्ड्स जिनको मैं सर्कल करा दी हूं, आपको ये याद रखना है बच्चों कि जहां देन हो ब्लैंक के बाद वहां कंपेरेटिव डिग्री, ब्लैंक के पहले द हो तो सुपरलेटिव डिग्री, बैंक के पहले ए हो, एन हो, वेरी हो, एज हो तो पॉजिटिव डिग्री. क्लियर. नाउ द सिक्स्थ सेंटेंस, इराज केक, सॉरी केक्स आर always dash then my cakes, and the adjective given in the bracket is good. Okay, now Ira's cakes are always dash than my cakes. हमारा कीवर्ड कौन सा जिसको हमको पकड़ना है, ब्लैंक के बाद क्या है बेटा, देन है, विच इंडिकेट्स कि कितने लोगों में कंपेरिजन हो रहा है, Ira's केक एंड my cakes, Ira के केक्स और मेरे केक्स में कंपेरिजन है. दैट मीन्स दो टाइप्स के केक में कंपेरिजन हो रहा है. तो जहां हम दो चीजों में कंपेरिजन करते हैं वहां कौन सी डिग्री यूज करते हैं बेटा, कंपेरेटिव डिग्री. और ब्लैंक के बाद देन है वो भी इंडिकेट कर रहा है कि कंपेरेटिव डिग्री है. तो आप गुड की कंपेरेटिव डिग्री, कुछ बच्चे गुडर लिख देते हैं बेटा, इट इज नॉट नेसेसरी. इसके कुछ रूल्स हैं जो मैं आपको ग्रामर का यूनिट डिग्रीज ऑफ कंपेरिजन पढ़ाऊंगी, उसमें आपको रूल समझाऊंगी. गुड की कंपेरेटिव डिग्री है बेटर, ये आपको मैं बता दे रही हूं, सब लोग याद रखेंगे. गुड की कंपेरेटिव डिग्री है बेटर और सुपरलेटिव डिग्री है बेस्ट. कुछ एडजेक्टिव्स होते हैं जिनमें जिनमें हम कंपेरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री एकदम अलग वर्ड से फॉर्म करते हैं, जरूरी नहीं कि सब में ईआर और ईएसटी लगे एंड में. तो गुड की कंपेरेटिव डिग्री बेटर है और सुपरलेटिव डिग्री क्या है, बेस्ट, ये आपको याद रखना है. और यहां पे हमें कंपेरेटिव डिग्री लिखनी है तो हम क्या लिखेंगे बच्चों, बेस्ट. क्लियर. सो वी विल राइट Ira's केक्स आर ऑलवेज बेटर देन माय केक्स. अब इसके लिए आपको सारे डिग्रीज ऑफ कंपेरिजन के रूल्स पता होने चाहिए, सारे डिग्रीज ऑफ कंपेरिजन लर्न होने चाहिए, तभी ना पता. अब अगर आप गुडर लिख दोगे तो गुडर नाम का तो कोई इंग्लिश वर्ड ही नहीं होता है, गुडेस नहीं होता है, गुडर नहीं होता है. कई बच्चे बैड का बेडर और बेडेस कर देते हैं. बैड का वर्स होता है कंपेरेटिव डिग्री, अनसुपरलेटिव डिग्री वर्स्ट होती है. सो दीज थिंग्स यू नीड टू मेमोराइज एंड कीप इन योर माइंड. गुड की कंपेरेटिव डिग्री बेटर है, अनसुपरलेटिव डिग्री गुड की क्या है, बेस्ट. क्लियर. एंड रिमेंबर कंपेरेटिव डिग्रीज आर जनरली फॉलोड बाय देन, अनसुपरलेटिव डिग्रीज आर ऑलवेज प्रिसीडेड बाय द वर्ड द. हर सुपरलेटिव डिग्री के आगे बेटा क्या लगेगा, द लगेगा. क्लियर. तो अभी आपको ये सारे कीवर्ड्स जो मैंने एनसर्कल कराए ये याद रखने हैं कि सुपरलेटिव डिग्री के हमेशा पहले द आना ही आना है. जहां भी ब्लैंक के पहले द है तुरंत इट शुड क्लिक कि सुपरलेटिव डिग्री है. ब्लैंक के बाद देन है इमीडिएटली क्लिक करना चाहिए कि कंपेरेटिव डिग्री है. और ब्लैंक के पहले अगर वेरी हो, ए हो, एन हो, एज हो तो पॉजिटिव डिग्री. दैट मींस कि जो ब्रैकेट में वर्ड दिया है वो एज इट इज हमको लिखना है. सो लेट्स रिवाइज दीज थ्री सेंटेंसेस वंस अगेन. द फोर्थ वन, द जर्नी वॉज वेरी लॉन्ग. यहाँ पे लॉन्ग क्या है, पॉजिटिव डिग्री, बिकॉज जर्नी का कोई कंपेरिजन नहीं, वी आर सिंपली डिस्क्राइबिंग इट. वेरी है की वर्ड. Then the fifth sentence is the boy wearing blue shorts is the fastest runner of our school. इसमें blank के पहले the है which indicates कि superlative degree हमको यहाँ पे fill करनी है, because ये boy इसका comparison school के सारे runners से हो रहा है. तो comparison is among more than two persons. Then the last one, Ira's cakes are always better than mine. Then है which indicates कि comparative degree, किसमें comparison है between two things, Ira's cakes and my cakes.
So with this, I end today's video. I'll be continuing with this remaining exercise in my next video. Till then, all of you please learn and revise the taught exercises. That's all for today. Thank you, students. Have a good day ahead.